नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस YouTube चैनल में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सीआरपीएफ जो हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल की भर्ती है, जिसके बारे में आप इंतज़ार कर रहे हैं कि रिजल्ट कब आ रहा है। दूसरी आपकी प्रॉब्लम आ रही है आपके सामने की टाइपिंग है वो आपकी कैसे क्या होने वाली है। बिल्कुल ऑफिशियल आपको चीज़ें मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। बैक स्पेस होगा या नहीं होगा, कितना टाइम मिलेगा, कितने वर्ड लिखने हैं, कितने क्या गलतियाँ कैसे क्या होंगी, इन सभी का जिक्र इस वीडियो में हम करने वाले हैं। और लास्ट में मैं आपको बताने वाला हूँ एकदम सटीक सी कट ऑफ, जहाँ पे आपका फाइनल सिलेक्शन इस भर्ती में होने वाला है। तो जो भी साथी इस भर्ती से रिलेटेड है, वीडियो को पूरा जरूर देखें, आपको एकदम सही से जानकारी आपको यहाँ पे मिलेगी। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले बात करते हैं। देखिए, यहाँ पे अभी सभी कैंडिडेट वेट कर रहे हैं कि इसका रिजल्ट कब आएगा, उसके बाद टाइपिंग है वो शुरू की जाए, है ना। क्योंकि बहुत दिनों से आपका इसका एग्जाम है वो हो चुका है और रिजल्ट का वेट आप अभी तक कर रहे हैं। तो यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा, देखिए जैसे ही इसका रिजल्ट आता है आपको ज़्यादा दिन नहीं, कम से कम सिर्फ 20 से 25 दिन ही मिलेगा कि आपको टाइपिंग के लिए बुला लिया जाएगा। ध्यान रखना, मैं जो चीज़ें रिजल्ट की भी बताऊँगा मैं आपको यहाँ पे, ध्यान रखना जो चीज़ें बता रहा हूँ एकदम अच्छे से, कि 20 से 25 दिन के अंदर ही आपको टाइपिंग टेस्ट के लिए बुला लिया जाएगा। अब देखिए इसकी कट ऑफ कितनी बार लगेगी जी, आपका जो एग्ज़ाम हुआ है उसकी क्या आएगी, अब कट ऑफ आएगी। इसके बाद आपका क्या होगा, स्किल टेस्ट यानी टाइपिंग होगा। उसके बाद आपका पीएसटी होगा। उसके बाद डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन मेडिकल होगा। और उसके बाद आपकी लास्ट फाइनल कट ऑफ लगने वाली, यानी कट ऑफ है वो आपकी 2 बार लगेगी। एक बार अभी जो आपका रिजल्ट आएगा वो कट ऑफ हो जाएगी। उसके बाद जितने भी पास होंगे सभी का स्किल टेस्ट होगा। स्किल टेस्ट में जितने भी कैंडिडेट पास होंगे सभी का पीएसटी वहाँ पे होने वाला है। जितने भी कैंडिडेट पास होंगे सभी का यहाँ पे डीवी मेडिकल होने वाला है। और उसके बाद फाइनल कट ऑफ यहाँ पे लगने वाली है। जो इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन आया था वो ये यहाँ पे कहता है। अब चलते हैं नेक्स्ट बात पे। एक थोड़ी सी जानकारी मैं आपको पिछली भर्ती के अकॉर्डिंग बताना चाहूँगा यहाँ पे, कि पिछली भर्ती में जो पेपर हुआ था यानी सीबीटी हुआ था, आपका जो पेपर हुआ था वो ज़्यादा नंबर का था, 200 नंबर का था। और उसमें जो टाइपिंग के लिए कैंडिडेट बुलाए गए थे वो क्या थे, जो इसका क्राइटेरिया होता है जैसे 40% और 35%, यानी इतने परसेंट नंबर यदि कैंडिडेट के आ गए थे एग्जाम में तो उनको ही टाइपिंग के लिए बुला लिया गया था। यानी लगभग 2 लाख से भी ज़्यादा कैंडिडेट ने वहाँ पे टाइपिंग दी थी। ठीक है, ये बात कब की है, पिछली भर्ती की। अब चलते हैं इस भर्ती की बात मैं आपको बताना चाहूँ। फॉर्म की बात करोगे तो पिछली भर्ती से 3 गुना फॉर्म इसमें भरे गए हैं। ठीक, अब दूसरी चीज आती है कि यदि वो करते हैं, क्योंकि ऑफिशियल नोटिस में एकदम साफ नहीं लिखा है, यदि वो करते हैं 40% और 35% वालों को पास, तब तो बहुत ज़्यादा कैंडिडेट आपके यहाँ पे आ जाएंगे। और इतनों की टाइपिंग आप सभी को भी पता है कि कितना मुश्किल सीआरपीएफ वालों के लिए, जो कंपनी करा रही है उसके लिए मुश्किल होने वाला है। तो यहाँ पे एकदम श्योर, क्योंकि ऑफिशियल नहीं है इसलिए एकदम श्योर नहीं हूँ, 99% आपको यहाँ पे कट ऑफ देखने को मिलेगी। यानी जिसका आप अंदाजा या फिर कह सकते हो जिसमें आपको कितने गुना बुलाएं, उसका आपको यहाँ पे थोड़ा सा पता चलने वाला। यानी 10 गुना होंगे या 25 गुना होंगे या 3 गुना होंगे, 5 गुना होंगे, इसके बारे में कहना थोड़ा सा यहाँ पे जल्दबाजी होगी। लेकिन जो पूरे चांस हैं वो यही हैं कि अब की बार इस हिसाब से नहीं बुलाएंगे। ठीक है, पूरे चांस तो यही लग रहा है। अब देखिए ऐसा क्यों कह रहा हूं, अब मैं आपको सिर्फ और सिर्फ टाइपिंग के लिए यहाँ पे समझाना चाह रहा हूँ। क्योंकि यदि आप बात करोगे पिछली भर्ती, क्योंकि जो भी चीज़ें होती है पीछे हुई होती हैं उन्हीं चीज़ें के अकॉर्डिंग, या फिर आपका जो भर्ती आती है उसका जो ऑफिशियल नोटिस आता है उसी के अकॉर्डिंग आपकी चीज़ें होती हैं। पिछली भर्ती की बात करूँ तो टाइपिंग में से 100 में से कैंडिडेट सिर्फ और सिर्फ 5 से 6 कैंडिडेट, 100 कैंडिडेट में से कितने कैंडिडेट पास थे, 5 से 6 कैंडिडेट। इसका मतलब ये नहीं कि मैं आपको यहाँ पे डरा रहा हूँ या आपको
आप कह सकते हो कि डीमोटिवेट कर रहा हूँ, इसका ये बिल्कुल भी मतलब नहीं है। बात सिर्फ जो सच्चाई थी पिछली भर्ती की वो ही मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ। रीजन एक था, कैंडिडेट भी बहुत पास थे वो तो था ही, साथ में क्या था, बैक स्पेस था वो भी इसमें यहाँ पे यूज नहीं होता। ठीक है, यानी बैक स्पेस का इसमें आपका यूज नहीं होता। बात करूं इस भर्ती की तो आप कहोगे जी टाइपिंग में कितनी गलती माफ है, बैक स्पेस होगा या नहीं होगा, कितना टाइम और कितने वर्ड आपको करने पड़ेंगे। तो पहली चीज, बैक स्पेस इसमें ऑफिशियल जो नोटिफिकेशन आया है उसमें कुछ भी इसका नहीं लिखा हुआ है, यानी यदि पिछली भर्ती के अकॉर्डिंग होता है तो आपका बैक स्पेस इसमें देखने को नहीं मिलेगा। दूसरी चीज, जो ऑफिशियल नोटिस के अनुसार है इसमें आपकी गलतियां माफ है 5%। 5% का मतलब हो गया आपको यहाँ पे टाइम मिलेगा 10 मिनट। स्पीड आप सभी को पता है इंग्लिश की, मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ, 35 वर्ड पर मिनट है। 35 वर्ड पर मिनट, यानी 10 मिनट में आपको कम से कम 350 अक्षर वर्ड हैं वो तो आपको टाइप करने ही होंगे। 350 वर्ड हैं वो आपको यहाँ पे टाइप करने होंगे 10 मिनट में। अब आपके सामने आता है जी गलती कितनी, यानी 5%। 5% यदि इसका निकालोगे तो आपकी गलतियां आती हैं 17 से 18 वर्ड, यानी 350 यदि आपने वर्ड लिखे, 10 मिनट का आपके पास टाइम था, उसमें यदि आपकी 17 से 18 गलतियां हैं, वर्ड गलत हैं, तो भी आपका चल जाएगा, यानी आप डिसक्वालीफाई नहीं हो। ठीक है, तो बिल्कुल अच्छे से इस चीज़ को आप समझ लो। इससे यदि गलतियां ज़्यादा होती हैं, यानी जैसे ही आप 5% से ज़्यादा गलतियों पे जाते हो, आपका एक गलती 10 वर्ड काट देगी, एक गलती 10 वर्ड कम कर देगी। यानी आपने यदि जिसकी स्पीड अच्छी है 400 वर्ड लिखे, आपके जैसे 18 5% हो जाते हैं, तो 19वीं आपकी जैसे ही वर्ड गलत हुआ, आपके 400 में से 10 वर्ड कम हो गए, यानी 390 ही वर्ड हुए। ठीक है, तो इस चीज़ का, इस बात का आप बिल्कुल यहाँ पे ध्यान रखें, और उम्मीद करता हूँ कि ये चीज़ अब आप आसानी से समझ गए होंगे। दूसरी चीज़ जो आपकी आती है, ये दोनों चीज़ें आप बिल्कुल अच्छे से अब यहाँ पे समझ गए होंगे कि कितना टाइम मिलने वाला है, कितने वर्ड आपको लिखने हैं। अब जो आपका पेपर है इसमें ये नहीं है कि आपको सिर्फ जैसे आपने 350 वर्ड ही वहाँ पे मिलेंगे, क्योंकि किसी की स्पीड ज़्यादा है किसी की कम है, तो 350 से ज़्यादा वर्ड उसमें आपको मिलने वाले हैं। ठीक है, तो ये नहीं है कि 350 ही वर्ड मिलेंगे, इतने ही लिखने, इससे ज़्यादा वर्ड हैं वो आपको यहाँ पे मिलने वाले हैं। तो बिल्कुल अच्छे से अपनी टाइपिंग है वो कीजिए। टाइम आपको बस ये है कि आपको थोड़ा रिजल्ट के बाद 20 से 25 दिन ही मिलने वाले हैं, तो टाइपिंग की बिल्कुल अच्छे से आप यहाँ पे तैयारी कीजिए। अब आती है बात रिजल्ट की, जो अपडेट है उसके बारे में यदि मैं आपको बताना चाहूँ तो आपको कहना चाहूँगा एकदम साफ साफ, कोई भी इसकी ऑफिशियल अपडेट आपकी यहाँ पे नहीं है, लेकिन जो अंदाज़ा लगाया जा रहा है वो ये है कि इसका रिजल्ट नवंबर में आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, इससे पहले आपका जो अन्य भर्तियां हैं जैसे वो पैरामेडिकल वाली चल रही है, तो उसका थोड़ा सा ज़्यादा जिक्र यहाँ पे चल रहा है कि उसकी पहले आपका रिजल्ट है वो देखने को मिले। इसका नवंबर में आपको देखने को मिल सकता है, और इसके 20 से 25 दिन, ज़्यादा दिन नहीं लगाएंगे, उसके बाद आपको टाइपिंग है वो आपकी कन्फर्म यहाँ पे होने वाली है। ठीक है, तो मतलब कहने का मतलब ये था कि आप टाइपिंग की बिल्कुल अच्छे से तैयारी करो। अब आता है आपके मन में डाउट जी, फाइनल कट ऑफ और जो सीबीटी की कट ऑफ जाने वाली है वो आपकी कितनी जाती है। सभी को पता है, आपको भी पता है, हमें भी पता है, बिल्कुल सभी को पता है कि एकदम श्योर यहाँ पे कोई नहीं होता, लेकिन मैं आपको एकदम सटीक सी जो कट ऑफ है वो आपको यहाँ पे बता देता हूँ टाइपिंग के लिए, और उसके बाद फाइनल कट ऑफ भी मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। जिस भी कैंडिडेट के, यानी जर्नल की बात करूँ, जर्नल की बात करूं 55 नंबर के आसपास, ईडब्ल्यूएस की बात करूं 53 नंबर के आसपास, ओबीसी की मैं बात करूं तो आपके 54 नंबर के आसपास, और एससी की बात करूं तो 48 के आसपास, और एसटी की बात करूं तो आपका 44 के आसपास, ये लगाया जा रहा है आपका जो सीबीटी की आपकी कट ऑफ है आ सकती है। ठीक है, तो ये अंदाज़ा आपका है यहाँ पे। इसके बाद आपकी टाइपिंग वगैरह होगी,
और जो लास्ट में फाइनल कट ऑफ, क्योंकि बाकी सारी चीज़ें क्या हैं आपकी, बाकी सारी चीज़ें हैं वो आपकी सिर्फ और सिर्फ क्वालिफाइंग है। तो इसमें जो फाइनल कट ऑफ है वो आप थोड़ा सा मैं आपको स्ट्रिक्ट सा बता देता हूँ वैसे एकदम, कि 68 के लगभग जर्नल की है। EWS की बात करें 64 के लगभग, और OBC की बात करूँ तो मैं 66 के लगभग है, और SC की बात करूँ तो मैं 57 के लगभग है, और ST की बात करूँ तो यहाँ पे 53 के लगभग है। एकदम 100% ये सही नहीं है, लेकिन बिल्कुल एकदम जायज़ सी आपकी कट ऑफ है जो मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ, क्योंकि आपका नॉर्मलाइजेशन इसमें होना भी बाकी है। बिल्कुल अच्छे नंबर भी मिल सकते हैं आपको नॉर्मलाइजेशन में। अब आपके मन में एक ही डाउट रहता है कि यदि आपके इतने नंबर से कम है तो आप टाइपिंग करें या नहीं करें। देखिए मैं आपको बताना चाहूँगा, जिस भी कैंडिडेट के जो कैटेगरी है जनरल, EWS, OBC 50+ नंबर हैं, ज़रूर बिल्कुल अच्छे से टाइपिंग की शुरुआत कर दें। और जिस भी कैंडिडेट जो SC ST कैंडिडेट हैं, जिस भी कैंडिडेट के 40-42 से नंबर ऊपर हैं, अच्छे से टाइपिंग की शुरुआत कर दें। क्योंकि यहाँ पे होता क्या है, टाइपिंग में बहुत ज़्यादा कैंडिडेट फेल होते हैं, तो जिनके ज़्यादा नंबर होते हैं वो यदि फेल होते हैं तो आपका कम नंबर वालों का भी वहाँ पे आने के पूरे पूरे चांस यहाँ पे बन जाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे बस मैं आपको यही कहना चाहूँगा, जिस भी कैंडिडेट जनरल, EWS, OBC 50+ वाले कर दें, SC ST जिसके भी 40-42 से ऊपर हैं वो अपनी यहाँ पे टाइपिंग शुरू कर दे बिल्कुल अच्छे से। जी रिजल्ट है वो आपको नवंबर में मिलने वाला है लगभग, ठीक है, और उसके 20-25 दिन बाद आपको टाइपिंग देखने को मिलेगी। तो उम्मीद करता हूँ आप जानकारी अच्छे से समझ पाएंगे। किसी और प्रकार का, किसी प्रकार का आपका इस भर्ती से रिलेटेड डाउट है ज़रूर कमेंट कीजिएगा, आपको आपका रिप्लाई ज़रूर मिलेगा। तो चलिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ। धन्यवाद।